एक्सेस 125 का ऑयल चेंज इंडिकेशन ऑफ करने के लिए अपने को जो है ना फर्स्ट सेट बटन को जो है ना होल्ड करना पड़ेगा 3 सेकंड के लिए। फिर जो है ना उसको सेट पे क्लिक करेंगे 1 टाइम, तो 25 किलोमीटर्स पे जो है ना ये 2500 किलोमीटर्स पे ये इंडिकेटर करेगा। फिर इसको प्लस में दबाना है, फिर 3000 हो जाएगा। फिर इसको मोड पे दबा के माइनस या प्लस कर सकते। फिर डायरेक्ट जो है ना की ऑफ कर देना। की ऑफ करे बाद जो है ना फिर से ऑन करना। आप देख सकते हैं ये यहाँ से चले जाएगा। In your eyes, I'll trade it with mine. It's now or never. I'm tired of guessing so dumb. Do you wanna come a little closer? Why are you playing cool? Just tell me what you're gonna do, boy. Take my hands, draw me.